2300 नंबर का आपका पेपर हुआ था फ्रेंड्स। आप यहाँ पे देख सकते हैं कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्ज़ाम हुआ था TA2 का। 2 घंटे का इसमें टाइम था। नेगेटिव मार्किंग की अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं देयर विल बी नेगेटिव मार्किंग इक्वल टू 1/3 ऑफ द मार्क्स टू द क्वेश्चन फॉर इच रॉन्ग आंसर इन पेपर फर्स्ट एंड सेकंड। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नेगेटिव मार्किंग इसमें 1/3 की थी। अब हम बात कर लेते हैं कि इसकी कट ऑफ कितनी हो सकती है, सेफ स्कोर कितना रहने वाला है, कितने नंबर पर आपका फाइनली सिलेक्शन होने वाला है। लेकिन उससे पहले हम प्रीवियस ईयर्स की कट ऑफ देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं SSC जूनियर इंजीनियरिंग वैकेंसी 2019 की कट ऑफ की अनुसूचित सूची की कट ऑफ जो थी अनुसूचित जनजाति की, यहाँ पे आप देख सकते हैं 281.13। इसके बाद में अनुसूचित जाति की 282.92, अन्य पिछड़ा वर्ग की 307.83, EWS की कट ऑफ 311.41 और सामान्य कैटेगरी की कट ऑफ 333.85। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपकी जो ये कट ऑफ थी ये फर्स्ट एंड सेकंड दोनों की थी। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं आपके 2018 की कट ऑफ की। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अनुसूचित जाति की कट ऑफ 217.74, अनुसूचित जनजाति की 215.52, अन्य पिछड़ा वर्ग की कट ऑफ 255.56, EWS की कट ऑफ 298.93 और सामान्य कैटेगरी की कट ऑफ 304.61 देखने को मिली थी। ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं पेपर फर्स्ट एंड सेकंड दोनों की ये कट ऑफ यहाँ पे दी हुई है। अब फ्रेंड्स अगर बात आती है आपके SSC जूनियर इंजीनियरिंग TA2 एग्ज़ाम कट ऑफ 2023 की कितनी जा सकती है, तो सबसे पहले हम वैकेंसी डिटेल देख लेते हैं कैटेगरी वाइज कितनी है। तो जनरल की आपकी जो पोस्ट है वो 613 है, EWS की पोस्ट 121 है, OBC की पोस्ट 288 है। इसके बाद में SC कैटेगरी की पोस्ट 206 है, ST की 96, टोटल पोस्ट 1324 है। अगर हम देखें सिविल की पोस्ट की तो आपके सिविल की पोस्ट 1095 है, तो इसकी कट ऑफ थोड़ी सी कम यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके बाद में जो आपकी वैकेंसी है नेक्स्ट वैकेंसी मैकेनिकल इंजीनियरिंग की, इसमें पोस्ट बहुत कम है 299, तो इसमें कट ऑफ थोड़ी सी हाई देखने को मिलेगी। अब हम बात कर लेते हैं आपके एक्सेप्टेड कट ऑफ सिविल के अंदर कितनी रह सकती है, सेफ स्कोर कितना रह सकता है, कितने नंबर पर आपका सिलेक्शन हो सकता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं जनरल कैटेगरी की कट ऑफ की। आप यहाँ पे देख सकते हैं वैकेंसी सिविल के अंदर 1095 है, तो जनरल के अंदर अगर आपके यहाँ पे आप देख सकते हैं 200 से 210 के बीच में स्कोर रह सकता है। फ्रेंड्स ये बहुत हाईएस्ट कट ऑफ मैं बता रही हूँ, इससे आपके 5-10 नंबर ऊपर या फिर कम या फिर अधिक हो सकते हैं। ये एक अनुमानित कट ऑफ है, इससे बस आप अनुमान लगा सकते हैं कि इतने नंबर पर आपका सिलेक्शन हो सकता है, बाकी ऑफिशियल कट ऑफ कम ज़्यादा रह सकती है। अब हम बात कर लेते हैं EWS की कट ऑफ की। तो अगर आपके 192 से 200 के बीच में नंबर आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन होने की संभावनाएं बनी हुई है। इसके बाद में SC कैटेगरी की अगर बात की जाए तो 170 से 185 के बीच में स्कोर रह सकता है, इतनी कट ऑफ जा सकती है। ST कैटेगरी की अगर बात आती है तो 165 से 175 के बीच में कट ऑफ रह सकती है। सेफ स्कोर आप ये मान के चलिए आपके 165 से 175 के बीच में अगर नंबर बन रहे तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट कट ऑफ की मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल की जो पोस्ट हैं उनके लिए कितनी कट ऑफ जा सकती है। तो फ्रेंड्स इसमें आपकी थोड़ी सी हाई कट ऑफ देखने को मिल सकती है, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसी भी आप यहाँ पे देख सकते हो मात्र 299 पोस्ट है। इसके बाद में हम देख लेते हैं जनरल कैटेगरी की कट ऑफ की। तो 235 से 245 के बीच में आपका स्कोर रह सकता है। अगर आपके 235 प्लस नंबर बन रहे हैं तो आपका सिलेक्शन होने की संभावना है। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं EWS और OBC की कट ऑफ की। तो 225 से 235 के बीच में स्कोर रह सकता है। SC कैटेगरी की कट ऑफ 190 से 200 के बीच में जा सकती है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ST कैटेगरी की कट ऑफ 185 से 195 के बीच में स्कोर रह सकता है। तो फ्रेंड्स ये बस अनुमानित कट ऑफ है, आप इससे एक अनुमान लगा सकते हैं कि इसके आसपास नंबर जा सकते हैं। अगर आपका इतना स्कोर है तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। अब हम बात कर लेते हैं कि आपका रिज़ल्ट कब तक जारी किया जाएगा। तो फ्रेंड जैसा कि आप सभी को पता है कि SSC जूनियर इंजीनियरिंग वैकेंसी 2023 की आंसर की जारी कर दी गई थी 7 दिसंबर 2023 को। यहाँ आपने अपने आंसर की भी चेक कर ली होगी और आंसर की के बाद में आपने कट ऑफ भी देख ली होगी।
तो आपकी जो आंसर की जारी की गई थी 7 दिसंबर 2023 को जूनियर इंजीनियरिंग सिविल मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल परीक्षा 2023 पेपर सेकंड संभावित उत्तर कुंजी के साथ उम्मीदवारों की सीट डाउनलोड करना। तो आपने अपनी आंसर की को चेक कर लिया होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि आपका रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आंसर की जारी होने के बाद में आपकी फाइनल आंसर की जारी होगी। तो आप ये मान के चलिए कि आपकी जो फाइनल आंसर की जारी होगी वो 15 या फिर 20 दिसंबर तक आपकी फाइनल आंसर की जारी होगी। तो आप ये मानिए कि आपका जो रिज़ल्ट है वो दिसंबर के लास्ट में जारी हो सकता है, या तो फिर 25 दिसंबर के बाद में आपका रिज़ल्ट जारी हो सकता है, नहीं तो फिर आपका रिज़ल्ट जनवरी 2024 के अंदर जारी होगा, क्योंकि आपकी फाइनल आंसर की जारी होगी और आपकी जो जॉइनिंग है वो भी जल्दी करवाई जाएगी, क्योंकि 2024 के अंदर चुनाव आने वाले हैं। आपकी जो वैकेंसी कंप्लीट होने वाली है वो मिशन मोड के तहत कंप्लीट होने वाली है, क्योंकि आपने देखा होगा कि कितनी जल्दी आपकी आंसर की जारी हो गई है। आपका एग्ज़ाम दिसंबर में स्टार्ट हुआ था और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 4 दिसंबर को या 5 दिसंबर को आपका एग्ज़ाम था और 7 दिसंबर को आपकी आंसर की जारी कर दी गई है। और जितनी भी पेंडिंग वैकेंसियाँ हैं, आपने देखा होगा एसएससी द्वारा सभी के रिजल्ट जारी किए जा रहे हैं। जिनके पेपर कंप्लीट हो चुके हैं उनके आंसर की और रिज़ल्ट जल्द से जल्द जारी करके ज्वाइनिंग दी जा रही है। तो आप ये मान के चलिए कि आपकी जो ये एसएससी जूनियर इंजीनियरिंग वाली वैकेंसी है इसका भी प्रोसेस कंप्लीट करवाया जाएगा। आपको चुनाव से पहले ज्वाइनिंग दी जाएगी। तो अगर आपका दिसंबर में रिज़ल्ट जारी नहीं होता है, वैसे तो लास्ट दिसंबर तक आपका रिज़ल्ट आने की संभावना है, नहीं होता है तो भी आपको जनवरी के फर्स्ट वीक में रिज़ल्ट देखने को मिल सकता है।